गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून बोलना चाहिए. नींद को, नींद को. फर्स्ट टाइम इन द डे वी आर मीटिंग, गुड मॉर्निंग. दैट ऑल्सो इज देयर, बट व्हाट पीपल सेज व्हेन व्हाटएवर यू व्हेन एवर यू मीट समबडी यू आर स्टार्टिंग समथिंग, सो गुड मॉर्निंग. अदर वे ऑफ लुकिंग एट इज व्हेन आई से गुड मॉर्निंग, इट इज नॉट गुड मॉर्निंग और गुड आफ्टरनून, इट इज गुड मोर अर्निंग. सो इट इज नॉट गुड मॉर्निंग, गुड मोर अर्निंग. So whatever we are going to discuss, if that helps you in your personal life or financial life or physical life, that is health, it will good. It will be good. Now I generally, as you know, okay, my name is Prashant Sawant. I conduct these trainings on Bollywood and I do lots of sessions in corporate where I connect Bollywood to corporates. Now one more thing which has opened for me, like most of the companies when they have some event or some celebration to be done in Lonawala or Panchgani somewhere, so they call me to give a session of say about 2 hours where I talk about entertainment and learning both. So in that mahol they are not interested in learning per se. If somebody comes and starts giving gyan, so they are not interested. But if somebody like me comes and talks about the movies and learning, so they really enjoy. Like last session I did, so we were supposed to do it between 4 and 6, and after 6 they were supposed to drink, so it got delayed and all that. I actually started at 6:15. So I was worried that these guys will be interested in, but no, they sat there. Even though bar was open, they waited there, and up to 8:15 we could continue. So people enjoy Bollywood, so that is what I want to say. It is not my credit, it is about Bollywood. When you talk about Bollywood, they get hooked onto it. So this movie, particular movie Kalank, you have seen this movie? Nahi. So most of the people found it, like people, you know, dekha unko achhi nahi lagi. Length of the movie was too much. That was one of the complaints. That's about 2 hours 46 minutes. And other thing is, there was no clear cut plot. Like the story was going from here and there, and whatever they wanted to show. Like there was one scene where this guy hero, Dhawan, Varun Dhawan, is fighting with a bull. And the bull comes and hits him, and यहाँ पूरा खून है right side में. थोड़ी scene के बाद वो उधर shift हो गया. And then again it comes back. वो सब है, मतलब वो सारी चीजें production editing problem. There is somebody called continuity person. So he continuously looks at what is continuity, what was there in the last scene. So there was a time when this guy Amir Khan used to work as assistant desk. Kind of clapper boy or help boy. On one of the shoots, he was there on Amrish Puri, and he was there as a continuity boy. He was in shorts, and something went wrong. Like Amrish Puri started from a different note, so he said, "This is not the correct way. You were there." So he was very angry. Who are you? Because he looked like a child, and that is how Amir Khan. Because his objective was to learn. So whatever happens, I should be on the set. I should interact with these kinds of people. Okay, so coming back to this Kalank, so I personally feel I watch all the movies, because even if you get one or two good things, it is worth it. Because even a stop clock is right twice a day, you get something out of everything. Like there were two sons of a drunkard father, and one son said, "I drink, what else can I do? Because my father drinks." So other son said, "I don't drink because I know because my father drinks, I don't drink." And other guy saying, "Because my father drinks, I drink." So how you take it, what you take it is up to you. So what you take out of whatever is happening, so that is totally up to interpretation. So if you see on business also, business is not nothing about reality, it's a perception. What customers perceive you as, and that is what you are. So in Kalank, a lot of things, lot of dialogues, primarily the dialogues by Hussein Dalal. He had written excellent dialogues, and those dialogues are extremely learning. If you look at a health point of view or a wealth or whatever, if you are betterment of life, so many things are there which can be some good learning for all of us. So it will be something different. And after few, I'm just working on something where I have taken few songs, and I'll be discussing those songs and what you can learn from those songs. Like just to give one example, "Gaadi Bula Rahi Hai, City Baja Rahi Hai," that song from the movie Dost. Or Dosti, Dosti, Dharmendra and Shatruhan Sinha. Shatruhan Sinha and Anand Bakshi had written, and RD, LP they have composed. So "Gaadi Bula Rahi" is a 10-minute song, and it is, you can call it Bhagavad Gita. Whatever that song is talking about is purely from spiritual point of view. And so many things to learn, you can go and listen to that song. So I am going to "Gaadi Bula Rahi Hai, City Baja Rahi Hai." So how one should, and then in the same movie there is one more song, "Aap Bataye Tujhe Kaise Jiya Jata Hai, Dost To Dost Dushman Se Pyar Kiya Jata Hai," and all that. So again, that song I have taken. So I have taken few songs, and I am going to talk about those songs in corporate context. See what you can learn from this.
Like people are not, most of the corporates have issue of lack of teamwork. They are working separately, you know, you have completed something, you are supposed to give him, you are waiting for him to ask. And you say he should give, why should ask? And then the company suffers, so ego issue and this small rivalries and all that. So here, this movie talks about few dialogues which we will talk about, and then we will see, these dialogues themselves are great learning. Now if you see the first one, सच और हकीकत के बीच में फासला वही तय कर सकता है जिसको अपने किस्मत से ज़्यादा अपने मेहनत पे भरोसा है ना. नाउ आई डिलीवर्ड वन सेशन ऑन दिस माइंड पावर एंड हाउ वन कैन मैनिफेस्ट एनीथिंग एंड देन समबडी केम टू मी आफ्टर एवरीबडी लेफ्ट ही सेड बट व्हाट अबाउट किस्मत. सो आई सेड किस्मत विल ऑलवेज बी देयर. वी कैन कंट्रोल द कंट्रोलेबल्स. You cannot control, which is not, you are not able to control. What is the point in talking about kismet and luck and all that? Because I don't know whether it is there or not there. I believe personally, I believe that there is some power which will take care of, you know, whatever you think it will decide on its own. But if I don't have control over that, why should I worry about it? Again, here this such an hakikat, you have a reality that your reality is you are roaming around in Wagonar, nothing against Wagonar, but somebody is going again in Wagonar and he's such an hakikat, do you think it is the right thing? Actually, means it is impressed or stressed that there may be difference, but you have to do your effort so that kismat bhi badal sakti. Ha, so you have to, and you have to believe in your mehnat, efforts, so that you can change the kismat also. Theek hai? So whatever one somebody wants to achieve, if he keeps on thinking of luck mein hoga to aayega. वो आएगा भी या नहीं भी आएगा नहीं बनो, लेकिन जो अपने मेहनत पे भरोसा करेगा आई विल मेक इट. लाइक आई ऑलवेज से दैट वी शुड नॉट वेट फॉर थिंग्स टू हैपन, वी शुड मेक देम हैपन. सो देर आर थिंग्स विच यू कैन डू सो दैट थिंग्स विल हैपन. फासला, हाँ बराबर, दैट कैन बी रिड्यूस इफ यू आर लुकिंग एट द एफर्ट्स. मेहनत. अभी ये सेकंड डायलॉग इज एक्सट्रीमली, मतलब आई हैव लर्नड अ लॉट इन वन डायलॉग. आई टॉक इन लॉट ऑफ माय सेमिनार्स. शुक्रिया तो बेइज्जती का करना चाहिए, क्योंकि असली कामयाबी उसी से मिलती है. नाउ द बिगेस्ट प्रॉब्लम व्हाई पीपल फेल इज दे हैव द थॉट दैट आई विल गेट इंसल्टेड और आई विल फेल हियर, आई विल कट अ सॉरी फिगर हियर, एंड दे हैव टू गो एंड फेल, एंड दैट फेल्यूर इटसेल्फ विल गिव देम सक्सेस, एंड दे हैव टू थैंक दैट फेल्यूर. That is the learning, because that will propel them to success. अगर rocket के नीचे आग लगाए तो rocket will get propelled. आग नहीं है, उस ice लगाओ तो कुछ नहीं, उधर ही बैठेगा. So there has to be, and if you take most of the achievements in this world, वो जिद से हुई, जिद. जैसे गांधी जी को ट्रेन से निकाला, वो जिद पे आ गया. And most of the people have done whatever आविष्कार उन्होंने किया है, नया नया चीज कुछ बनाया. So something, जैसे आप पतंग को ना टिचकी मारते हो. You call it tichki in, I don't know, usko English mein kya bolte, but you pull it like this, patanga string ko. To jaise aap tichki maarte ho, aur upar aata hai patanga. Sahi hai na? So that is required. So jo beizzati hai, wo kabhi kabhi honi chahiye. Resistance is power. Aur wo aadmi, jaise abhi aapne dekha Super 30. Super 30 mein, there is a foreign journal which gets published, and that is in faraway library. So he goes to Patna to read that, because he loves maths. You have seen? You have seen, na? So he goes, he loves to read that. So he goes there in the library, and he is nobody, na? He was not from that college, and he was not supposed to go in that library. But still, he goes inside, कहीं छुप के बैठ के वो पढ़ रहा है. And suddenly the librarian comes. तुम्हारा नाम क्या है? He doesn't say. बोला आनंद. आनंद क्या? बोलता ही नहीं. मैं तुमको 10 बार पूछा हो तो तुमको समझ में नहीं आना. सरनेम बताओ. वो बोलता ही नहीं. तो उसको हकाल दे. कौन है तुम? कौन से कॉलेज से? You are not from here. Get out. और उसको literally pushes him out, throws him out. And he gets the pune also. इसको बाहर फेंक के आओ. सो द प्यून वाइल टेकिंग आउट ऑफ प्यून बोलता है, अरे यार तुम इतना इसमें इंटरेस्ट रखते हो, अगर तुम एक आर्टिकल लिखोगे, अगर ये वो आर्टिकल अगर ये बुक में पब्लिश हुआ तो यू विल गेट दिस जर्नल फ्री फॉर लाइफ टाइम. दे विल पोस्ट इट टू योर होम एवरी योर एड्रेस एवरी मंथ. सो बोलते क्या बात करो. हाँ, देन ही उसको देखो इंसल्ट हुआ है, ही इज थ्रोन आउट ऑफ दैट लाइब्रेरी. सो ही गोज एंड राइट्स आर्टिकल एंड देन ही सेंड्स इट टू देम, एंड देन दे सेंड the copy to him and say your article is approved and we are going to send you the journal for lifetime now. Then he comes with the journal to that man and you are asking me the name. Ye dekho, Anand Kumar, ye isi mein article aaya, this is my name. So he tells him the name when the article is printed. What guts and what kind of, dekho kya hai,
again it depends on some people. If I insult you, there are two options. You will look at yourself and say, am I really bad or am I doing something wrong? So let me correct that and let me show him that I am not like this. Let me prove him wrong one day. Other things you will say, ye pagal, isko kya akal hai, kon hai, iske aukaat kya jo mujhe bata raha hai. That is convenient way. And 97% people do that. They will abuse the person who is abusing them. And they will, both of them will remain there only. But what happened with Lata Mangeshkar when she was travelling with Naushad and Dilip Kumar to Malad in train? And that time Naushad told Dilip Kumar that Yusuf bhai, she is the girl, she sings well. So he asked, what's her name? He said, Lata Mangeshkar. So he said, Lata Mangeshkar means Maharashtrian? Bola, to ye kya gayegi Urdu mein? Urdu ke words, unka jo lehja, isko kya maloom? And Dilip was arrogant, even today, wo apna already trip mein hota hai. Then Lata Mangeshkar could have abused him and said, ki man mein to bolti hai, pagal hai yaar, isko kya maloom gana kya hota? मैं तो गाना खोल के पी हूँ, ये क्या है? लेकिन चुपचाप उतरी ट्रेन में और जब अपना काम करके निकल गई. शी वेंट होम एंड शी हायर्ड उर्दू टीचर एंड शी टुक ट्यूशन फॉर 3 मंथ्स एंड देन शी केप्ट ऑन सिंगिंग इन फ्रंट ऑफ हिम आस्किंग कि जैसे आप रफ़ी को सुनोगे ना, यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज उर्दू. ख्याल वो जैसे बोलेगा खो, कोई नहीं कर. उसके जो गाने देर वर सम लाइक आर डी वॉज किशोर कुमार का भक्त था, लेकिन ही हैड टू गिव सम सॉन्ग्स टू रफ़ी. देर वॉज नो ऑप्शन. जैसे हम किसी से हमने टाइटल सॉन्ग कवाली उसको दिया. जैसे अब्दुल्ला पिक्चर हमने पूछा चांद से कि देखा है कि नहीं, वो नोबडी कैन सिंग दैट. जो वर्ड्स है वो खाली किशोर वगैरह. और वर्ड अब मैं आई रिक्वेस्ट यू प्लीज रफी के गाने आप वर्डिंग के लिए सुनो, द वे ही हैज अटर्ड दोज वर्ड्स. सो शी डज दैट एंड शी देन रिकॉर्ड्स अ सॉन्ग लता एंड देन नौशाद इसको लेके जाता है दिलीप को एक बार रिकॉर्डिंग स्टूडियो में और इसको ले गाना सुनो. ये बोलता नहीं लता का है. After listening to song, he says, यार कोई मुस्लिम लड़की लगती है, बहुत अच्छा जो वर्डिंग है, डिक्शन है, पकड़ा उसने बराबर. मुस्लिम ने वही लड़की इसको तुम बोला था कि मराठी गाएगी. तो दैट टाइम लता कम्स एंड ही से सॉरी, दिलीप सेड आई एम सॉरी, तो आज से तुम मैं तुम्हें दीदी बुलाऊंगा. हालांकि वो है छोटी है, लेकिन बोला तुम्हें दीदी है कि तूने तो मेरे को. बट इन अ वे अभी लता ने उसका शुक्रिया करना चाहिए. ये लोग नहीं समझ रहे हैं, ये जो बेइज्जती हुई उसका अगर लता शुक्रिया अदा करती है, that is why Lata is Lata, that is why she is there today. I was reading about moon, now they were trying to go to moon and something happened. So in Gulzar, he has always used chand in his, most of his songs have chand. Maine Pucha Chand Se, I don't know whether it is Gulzar song, Abdullah movie, very good. उसमें इजाजत पिक्चर में गाना है, उसमें उसने वर्डिंग किया 116 चांद की रातें, 116 चांद की रातें, एक तुम्हारे कांधे का तिल. आप समझे क्या बोला उसने? 116 चांद की रातें एक तरफ, तेरे कांधे का तिल एक तरफ, गीली मिट्टी में. वो है ना, मेरा कुछ सामान तुम्हारे पास पड़ा है. वो आप वो गाना सुनो, उसकी वर्डिंग सुन के रो गए आप. इतना मतलब क्या बेतहाशा प्यार और क्या सोचा है. तो वो क्या बोलता है कि चांद पे जो है पहला आदमी कौन गया? नील आर्मस्ट्रांग. और दूसरा तो उसका नाम मैंने भी याद रखने की कोशिश की लेकिन भूल गया. तो गुलजार क्या बोलता है कि दोनों का इक्वल है, हालांकि लास्ट वन पे मालूम नहीं था कि पैर रखेंगे तो क्या होगा. एंड देट लास्ट पिच स्प्लिट चल रही, वो सपोज टू गो बट ही स्केयर, ही गॉट सम कोल्ड डेवलप कोल्ड फीट, क्या पैर रखा पता नहीं क्या हो जाएगा, फट जाएगा बॉम, आई डोंट नो. तो वहां तक तो पहुंच गया, अभी उतरेगा कौन? तो वो ही वॉज सपोज टू गेट डाउन. उसको जो सेकंड के लिए वो डर गया, ये निकल गया, बोला चलो जो होगा यहाँ तक आएगा, ऊपर चले जाएंगे. ऊपर कहाँ जाएंगे? ऊपर ही आ गए. तो ही जस्ट लैंड्स अंडर, ही वाज द फर्स्ट पर्सन टू लैंड ऑन मून, देन ही कम्स. सो गुलजार क्या बोलता है, ये दोनों जो वो इक्वल है, लेने वाली बाद में आया, वैसा लता आशा का है. लता पहले आई बस, बाकी कोई फर्क नहीं है, दोनों में इक्वल. जैसे गुलजार ने बोला, ये बात ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, अलग पर्सन ही, मैं ये कब से बोल रहा था, ये लोग सुन नहीं देते. आज गुलजार बोल रहे हैं कि दे आर एज गुड एज ईच अदर, ओनली थिंग शी केम फर्स्ट एंड नाउ दैट इज वाई लता लता लता. पर्सनली आई थिंक आई एम सॉरी, लेकिन लता आशा इज शेड बेटर देन, इफ यू सी द वर्सेटिलिटी इज मच बेटर. सी व्हाट लता कैन सिंग आशा कैन सिंग, बट व्हाट आशा कैन सिंग लता मे नॉट बी एबल टू सिंग. मतलब ओनली वन एग्जांपल आई विल गिव यू, इन द मूवी बॉबी, राज कपूर नेवर टच्ड आशा, ही नेवर कॉल्ड आशा, नेवर. So he always wanted Lata. He was totally Lata's fan. So there was a this Bobby movie, A Fasa karke gaana last mein, Aruna Irani ka, and they run away. Wo gaana to Asha ka hai.
and Lata had to sing. And she had not, I'm sorry, but agar Lata agar dekhegi, toh I'm sorry about it. Lekin woh justice nahi kar paye. Jo aasha karti, kha jaati aasha ho gana. Lata kar nahi paye. Because usko, usme jo andar jo hitchak hai na, she doesn't throw away everything. Aasha just throws herself into the song. Woh jo quality hai na, losing yourself. Aisa bolte, if you lose yourself, you'll get yourself. If you want to find yourself, lose yourself. You have to forget about yourself, then you know where you are and who you are. Next है हद हदे जो है सरहद की होती है सोच की नहीं लेकिन ये देखो कि मोस्टली पीपल हैव रिस्ट्रिक्शन फॉर देयर सोच ऑल्सो अभी आप किसी को पूछोगे क्या चाहिए तो मैं अमीर बनना चाहता हूँ मतलब क्या मालूम नहीं इनफैक्ट आई एम टेकिंग दिस गोल सेटिंग सेशंस व्हेन आई आस्क द ऑडियंस की सपोज आई एम नॉट प्रशांत सावंत आई एम साई बाबा तो प्रशांत सावंत अभी घर पे ही मैं उसका रूप लेके आया हूँ अभी आपको ही बोलूंगा इसी बात तो अभी आई एम आस्किंग यू व्हाट यू वॉन्ट आई विल गिव यू तबड़तोब वेरी फ्यू प्योर से दिस इज वॉट आई वॉन्ट एग्जैक्टली दिस इज वॉट आई वॉन्ट प्योर से अभी सोचता हूँ अभी टूटता तारा में क्या होता है टूटता तारा देखेगा और आप विश बोलोगे तो सच होता है ये सही है क्या सही है क्या लगता है आपको टूटता तारा देखा उसने विश किया और सच हो गया ऐसा पॉसिबल है क्या यस बट यस अगेन आई रिस्पेक्ट दैट लेकिन देयर इज अ साइंटिफिक रीजन ऑल्सो फॉर दैट It is true because there is a reason. Let me give you the scientific reason. See, if you don't know the reason, we call it miracle. When you know the reason, we call it science. That is as simple as that. Now I take a phone and call somebody without wire, I am able to speak to USA. So you will say, Kala Jadu Kar Raha. You would have said maybe 50 years back. And today you will not even look at me. Like yesterday only I saw a girl walking on the road and smiling and talking. So, मुझे वो दिखा नहीं उसके कारण बोला ये क्या पागल हो गया बाद में समझ में आ गया वो लगा हुआ सो इफ दैट वाज डन वो ऐड भी था ना वो लड़की फोन में बोल रही है और वो लड़का वो आदमी चल के आता है वो मालूम पड़ता है फोन में बात कर लंच के लिए वो ये देखो वो कविता कपूर को मिला मैं लेकिन अभी वो बात नहीं रही जो वो टाइम पे थी अभी चीज मोटी हो गई एनीवे तो ये जो है ना हीरोइन थी कविता कपूर उसमें तो इसमें क्या होता है सपोज यू हैव समथिंग इन योर माइंड एंड यू आर डेस्परेट एंड यू वांट इट Now you say ki you want this laptop badly. So every moment you are thinking of the laptop. 24/7 you are thinking about laptop. जैसे किसी से प्यार हो गया तो 24 घंटा वही सामने आती है वो हर जगह वही दिखती है तो 24 घंटा वो लैपटॉप आदमी को दिखता है अभी क्या होता है जैसे तारा टूट गया अभी तारा टूटने के बाद यू हैव फ्रैक्शन ऑफ सेकंड टू थिंक व्हाट यू वांट टू आस्क तो हम लोग क्या मांगू क्या तारा गया अभी आपके मन में कि लैपटॉप ही चाहिए तो फट करके आता है तो इट इज नॉट बिकॉज तारा गिरा इट इज बिकॉज इट वॉज इन टॉप ऑफ योर माइंड It was topmost in your mind. You are dying to get it. Deep desire. So what desperation among I want it badly, totally, 100%. But I don't see anything else but that. Everywhere I see that particular. So you recollect that and you get it. So it is not because of Tara Tuta, but it is a scientific reason because that was in top of your mind. So you are thinking about it for so many days now. So it comes, it pops up and you get it. तो हद अपनी सोच की हद नहीं होनी चाहिए वी शुड नॉट हैव रिस्ट्रिक्शन अबाउट सोच कि ये ऐसा ही होता है जैसे हम लोग लास्ट टाइम बोलोगे आप बोलोगे उड़ेगा क्या तो अगेन दैट इज मेरे हिसाब से वो रिस्ट्रिक्शन है उड़ भी सकता है आई डोंट नो ह्यूमन बींग कैन फ्लाई ऑल्सो टुमारो टुडे यू माइट लाफ एट मी पीपल माइट से पागल है क्या बात कर रहे हैं यू नेवर नो यू जस्ट डोंट नो इट शुड नॉट रिस्ट्रिक्ट सो आई जस्ट डोंट नो कि क्या होगा टुमारो एनीथिंग समथिंग कैन गेट डेवलप इन द बॉडी वी आर सपोज टू नो समथिंग वी आर बॉर्न स्विमर्स You know that we are actually made to swim without any, but we don't swim, then we grow up, then we have to, somebody has to teach us to swim. Tomorrow we might know that we are born flyers. हम लोग उड़ के जा सकते हैं लेकिन हम लोग को टेक्निक नहीं मालूम है सो somebody might come and say, यार ये ऐसा ऐसा करके तो उड़ सकते हैं तो अभी परसों मैं व्हाट्सएप पे एक देखा वो अमेरिका या लंदन में किसी कॉलेज ने एक लड़के ने कुछ बनाया हुआ है वो हाथ में कुछ डालते वो ऐसे बड़े बड़े सिलेंडर टाइप है दो तीन ऐसे एंड देन ही डज वाटर ही स्टार्ट्स गोज अप फिर ही कंट्रोल्स फ्रॉम देयर एंड देन ही कम्स डाउन सो ही कैन एक्चुअली फ्लाई एंड फ्रॉम देयर ही कैन ट्रैवल अ डिस्टेंस तो हाथ में खाली डाल के मतलब यू डोंट नीड एनीथिंग सो टुमारो व्हाट एवर व्हाट इज गोइंग टू हैपन यू नेवर नो यू नो सो हम लोग रिस्ट्रिक्शन जैसे डाल दिया उधर खलास जैसे धीरूभाई अंबानी जो मेरे गुरु है कॉर्पोरेट लाइफ में वो क्या बोलते थे कि जहाँ लोगों की सोच खत्म होती है मेरी चालू होती है एंड दैट इज योर सक्सेस लाइज पब्लिक बोलते तो होगा ही नहीं और वो लोग करने जाएंगे नहीं आई विल गो एंड डू इट जैसे उसका नो दैट नेपोलियन हिल बुक इन दैट देर इज अ स्टोरी कॉल्ड फोर फीट फ्रॉम गोल्ड सो दैट मैन डिग्स एंड गोज अप टू
diamond he wants, 4 feet from diamond, sorry. And he goes inside, in front, gets frustrated, he said, yeah, chhod do, nahi hoga. Somebody comes and says, why not, yaar? Abhi iske soch khatam hogi na, main chalu karta hu. He has already gone down there. Let me go further down. And he goes and gets, in 4 feet, he gets diamonds. No, abhi, so ye jo hai na, soch, uski restriction nahi honi chahiye. We should think wild thoughts. Like, kahi maine padha tha ki you should build castles in the thin air and then build foundation. पहले तो कैसल्स खड़े करो कैसा. I always, even tomorrow, today morning I had a kind of session with somebody where I told him that there are two things, what and how. And how stops us from thinking what. What I want to achieve comes from how can I do it. Forget it. Let us see what I want. How and subsequently. What I want is, मुझे ये चाहिए. मेरी औकात है, मेरे से होगा नहीं होगा छोड़ना यार. Let us think this is what I want. Then can I come back and say how will I get it. Today I don't have any resource to get it, but how can I get it? So some people say ki, I can't afford it. Somebody will say, how can I afford it? Yes, so that is different. So your soch is different, should be different. So ye jo nonsense hai na yaar, main ye mere hoga hi nahi, Mercedes to main mera to aukaat nahi Mercedes lene ka, finish. To Mercedes lene ki aaj tumhari aukaat nahi soch nahi hai. Pairon mein moch aur choti soch aadmi ko aage jaane deti nahi. तो अगर उसके सोच मर्सिडीज की है तो मर्सिडीज आएगी. आज उसे सोच वैगनर की है तो ही हैज़ टू चेंज हिज थिंकिंग फ्रॉम वैगनर टू मर्सिडीज. सो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, फोकट में नहीं आएगा, कुछ तो करना पड़ेगा. यू कैन थिंक ऑफ इट, इफ आई डू दिस आई विल डू दिस. लाइक बिजनेस पीपल कम टू मी कि धंधा उधर ही अटका हुआ है, तो आई जस्ट टेल देम दी वन थिंग. सपोज यू आर डूइंग 100 रुपीज बिजनेस एंड 100 पीपल नो दैट यू आर डूइंग दिस बिजनेस. नाउ यू वांट टू डू 200 रुपीज, 200 पीपल शुड नो. It is as simple as that. That is what marketing, awareness, sales is all about. So more people know that you are doing this, more you will earn. So that is, we should think of how can I reach to more people to sell more. Rather than getting frustrated that sale mara ban nahi rahe, so I should think how should I sell more, reach to more people. So sarat ki had hoti hai, insan ki nahi honi chahiye. That is what, again, is a very profound wisdom. After Salim Javed, I liked somebody like this, Hussein Dalal. And you can go and watch my humble request, it is there on Amazon and some everywhere. This movie, please watch it for dialogues. बाकी आप मेरे को मैं तो गाली दोगे क्या लिखा दिया, लेकिन डायलॉग्स के लिए जबरदस्त है. और बहुत सारी चीजें ऐसी है जो मुझे अच्छी लगी, आपको लगी नहीं लगी, लेकिन डायलॉग्स तो कदम कदम पे उसने अच्छा डायलॉग बोला है. बिकॉज ही इज सो रिच इन डायलॉग्स कि उसके हर एक उसके इसमें कंटिन्यूस डायलॉग्स आ रहे हैं, अच्छे अच्छे डायलॉग आ रहे हैं. वैसा दूसरा है वो कपूर करके, रजित कपूर या कुछ नाम है उसका, जो वंस अपॉन अ टाइम इन मुंबई लिखा है उसने, डर्टी पिक्चर उसने लिखा है. अच्छा, डर्टी पिक्चर उसने लिखा है, उसका नाम गूगल करके बता सकते हो, कपूर कोई है. वंस अपॉन अ टाइम इन मुंबई उसने लिखा है. तो उसमें एक आपको डायलॉग बोलना बहुत काम आएगा. तो वो क्या, समझो आप किसी बड़े टैलेंटेड आदमी को छोटे पोजिशन पर रखते हो तो आपका ही नुकसान होता है. तो उसने कैसे बोला, मतलब यू आर आई आई टी दिल्ली एंड आई एम अहमदाबाद एंड आई एम आस्किंग टू डू सम छोटा मोटा जॉब, तो आपका आपसे तो मेरा नुकसान होगा कैसे. तो डायलॉग क्या बोला है कि शेर से हल चलाओगे, शेर से हल चलाओगे तो किसान मरेगा. क्या डायलॉग है, क्या डायलॉग है, शेर से हल चलाओगे तो किसान मरेगा. और दिस डायलॉग्स हैव हेल्प मी इन माय लाइफ. देयर वाज समबडी, देयर वाज अ पोजीशन, दे कॉल्ड मी एंड सेड दिस इज ऑनररी पोजीशन, आई वांट, वी वांट यू टू टेक दिस. एक बड़ी कंपनी में कुछ था तो यू टेक इट अप, तो उन्होंने मुझे बोला था. लेकिन उनके कंपनी से कोई तो मेरे जो मुखबेट था उसने मुझे ऑलरेडी फोन करके बोला था कि ये लोग ये पोजीशन आपको बोलने बुलाने वाले हैं. लेकिन उसने जब मैं फोन किया तो ये बोला मुझे. अच्छा, बोला तो बोला ये आप ए मत करो बी करो. तो बोला बी क्यों करूँ, मेरा तो मैं तो ए से भी बेहतर हूँ. तो बोला नहीं, ए को भी सपोर्ट होगा, अगर आपके ऐसे इंसान अगर है तो ए का भी फायदा होगा, कंपनी का फायदा होगा. मैं उसमें डालना हुआ शेर से हल चलाओगे तो किसान मरेगा. इट वर्क फॉर मी, उन्होंने मुझे ए दिया. और डायलॉग सुन के वो एचआर ने बोला यार आपने तो एक डायलॉग ने मेरे को हड़बड़ा दिया. बोला यार भी इट सो मेनी टाइम्स मेरे बेनिफिट, मतलब दिस मूवीज हैव हेल्प मी अ लॉट एवरी टाइम. जैसे अमिताभ बच्चन ने एक मूवी था शक्ति, उसमें इज गिविंग इंटरव्यू. तो वो इंटरव्यूअर बोलता है कि यार तुम्हारा मार्क्स वगैरह सब अच्छा है लेकिन तुम तो ना तजुर्बेकार हो, तुम्हारा तो पहला जॉब है, तुम्हें तो कुछ तजुर्बा ही नहीं है. तो बोलता है अगर हर कंपनी मुझे ये बोले कि आपको कोई तजुर्बा नहीं है तो मुझे तो कोई तजुर्बा मिलेगा ही नहीं, क्योंकि हमेशा तो मैं नया ही रहूँगा बच्चे. तो बोलता नहीं ये सब ठीक है लेकिन तुम इस काम को नहीं जानते. और अमिताभ क्या बोलता है, और आप मुझे नहीं जानते.
क्या डायलॉग है अभी ये डायलॉग जो है ना, मैं अभी करियर गाइडेंस का सेमिनार देता हूँ मैनेजमेंट कॉलेज में, उनका बोलता है डायलॉग में क्या एटीट्यूड है, और अमिताभ बैठा आराम से इंटरव्यू ऐसा बैठा है, अमिताभ बोला यार ठीक है यार तू कौन सी बड़ी बात है, अब ये जो डायलॉग बोल रहा है ना पीछे से जा रहा है केडी नारंग, वो होटल का मालिक, ये होटल की होटल मतलब अपना रेस्टोरेंट नहीं, ये फाइव स्टार होटल का इंटरव्यू चल रहा है, वो पीछे जा रहा है, तो ये जब वो सुनता है ना कि आप मुझे नहीं जानते, वो रुक जाता है, बोलता है सक्सेना ये नौकरी इस लड़के को दे दो, उसने मुड़ के देखा भी नहीं ना वो लड़के ने उसका चेहरा मतलब ओनर ने उसको अमिताभ को देखा भी नहीं, कौन है क्या कुछ नहीं, ये नौकरी इस लड़के को दे दो, सो दैट इज यू नो ना जोहरी या बादशाह ये दोनों को हीरा समझ में आता है, बाकी लोगों को कांच लगेगा, अब ये सामने बैठा है इंटरव्यू ले रहा है उसको नहीं समझ में आ रहा है शाना है, अभी पीछे से जा रहा है एक डायलॉग सुन के बोला इसको नौकरी दे दो, इसके लिए ओनर है होटल का ये नीचे तो फाइंडिंग आउट द हीरा उसके लिए भी अलग नजर चाहिए, तो आज मैं फिल्मों के लिए आपको नजर तो अल्लाह ने दिया है भगवान ने दिया है, मैं आपको नजरिया दे रहा हूँ कि ये पिक्चर अलग नजरिया से देखेंगे तो उसमें भी आपको मजा आएगा, बराबर, इनफैक्ट मेरा तो देखने का तरीका ऐसा नहीं कि अगर मैं समझा पिक्चर एकदम ही डब्बा है तो मैं कैमरा एंगल देखना चालू करता हूँ कि कैमरा कहाँ से कहाँ घुमा रहा है, कभी वो भी फालतू होता है कैमरा रख के चला जाता है, फिर मैं देखता हूँ पीछे क्या है, फिर मैं देखता हूँ चेंज तो नहीं हो रहा है, फिर मेरे को मिलता है गलतियाँ पीछे वो था खट करके निकल गया दूसरा आ गया या है ही नहीं वो कंटिन्यूटी, तो उसमें मैं मजा लेना चालू करता है, वो होता है, तो वो समथिंग अगेन आई विल रिकमेंड जो हॉटस्टार पे सीरीज नया सीरीज आया है सिटी ऑफ ड्रीम्स, प्लीज देखो प्लीज देखो, और वो बच्ची अपनी प्रिया बापट और मराठी और दूसरा वो चांदेकर जो लड़का है जबरदस्त काम किया है, और गाली गरो ये वो सब मतलब रजत अरोड़ा आई एम सॉरी रजत अरोड़ा इन माई मूवी आई एम गोइंग टू आस्क हिम टू राइट रजत अरोड़ा माई मूवी आई एम टॉकिंग अबाउट, क्योंकि आई वॉन्ट मतलब मैंने सलीम जावेद अभी लिख नहीं रहे और वो बात नहीं अभी रूंगी, रजत अरोड़ा का क्या डायलॉग है मतलब एवरी वन समर ऑन टाइम इन मुंबई एवरी डायलॉग आप क्लैप करोगे, जैसे वो इरशाद वो जो इमरान हाशमी उसके पास आ रहा है लोग उसको मारते हैं बहुत बीच में, अजय देवगन की तरफ आ रहा है लोग मार रहे तो उसका बोलता है अरे यार रोक दे मार डालेंगे उसको, तो क्या बोलता है वो कष्टी तूफान से लड़ेगी तभी तो किनारे नसीब होंगे, अभी वो लड़ रहा है ना उनसे तभी तो मैं नसीब होगा उसको, अगर दम है कश्ती में लड़ने की तो किनारे नसीब होंगे, नहीं तो तूफान खा जाएगा तुमको, तूफान तो मिलेगा ही, किनारा किसको मिलता है जो तूफान से लड़ता है, क्या डायलॉग है कश्ती तूफान से लड़ेगी तभी तो किनारे नसीब होंगे, देखो रजत अरोड़ा इज गॉड ऑफ राइटिंग जबरदस्त जबरदस्त, और अभी ये दूसरा आ गया है वो भी अच्छा लिख रहा है, देखो इसके डायलॉग अभी जैसे सोचना गलत है करना गुनाह है ये भी बहुत है, बोली बोलते सोच में अभी कुछ गलत काम एक आदमी ने किया तो मैं बोला यार तू गलत किया है, हाँ देखो किसी आदमी ने चोरी किया मैंने उसको बोला तू चोरी करना गलत है तो क्या बोला तुम्हारे मन में जैसे सुंदर मर्सिडीज आ गई तुम्हारे मन में नहीं आई इसको लूँ तुम्हारी औकात नहीं तुम्हारे मन में नहीं आई चोरी करूँ, तो मैं यार लगा तो यार अपनी ऐसी मर्सिडीज होनी चाहिए लेकिन मुझे लगा ये मर्सिडीज मैंने होनी चाहिए लेकिन ये मेरी नहीं है तो मैं नहीं करूँगा, सोचना और करना भी फर्क है ना, वही तो एनिमल और ह्यूमन बींग में डिफरेंस है, वी हैव अ थिंकिंग एबिलिटी कि ये अपने खुश रहे भाई तू उसमें अगर आदमी घुस के चला जाए तो वो गुनाह हो गया, हाँ बराबर है, और ये तो पहला डायलॉग है सोच की सरहद नहीं होती ना, सोच किधर भी घुस जाती है उसका कोई भरोसा नहीं, सोच में क्या आएगा कुछ मालूम नहीं, लेकिन सोच को कंट्रोल करना वही तो इंसानियत का ये है, और ये पूरा सारा सारा विचार बोलते हैं महाराष्ट्र में वो करना चाहिए सारा चीज़ सोच के ही वो चीज़ करना चाहिए, नोबडी शुड बी हर्ट दैट इज वॉन्ट वन शुड लुक एट, सो सोचना गलत है लेकिन करना गुना है, लेकिन सोच आपको पूछ के नहीं आती करना आपको पूछ सकता है, करना है क्या तेरे को ये आप अपने आप से पूछ सकते हो, लेकिन सोच आपका परमिशन नहीं लेगी, योर हैंड सोच अपने हाथ में नहीं है, हाँ अभी ऐसे भी लोग हैं जिनके सोच हाथ में है दे विल थिंक द वे दे वांट टू थिंक, सो दैट इज अ कंट्रोल ओवर माइंड, नाउ आई एम सेइंग करना इज कंट्रोल ओवर बॉडी, तो दैट इज आल्सो वो डिफिकल्ट, अभी इश्क की गलियां गिली होती है अक्सर आशिक मुंह के बल गिर जाता है ऐसा है, मतलब मतलब इश्क करने कोई जाएगा तो वो मुंह के बल गिरने के बड़े चांसेस है क्योंकि गलियां बहुत गिली है, बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं कि आदमी मुंह के बल गिरेगा, उसके लिए अगर ताकत है तो चल वो गलियां में जाने तो मत जा, जैसे वो हेमा मालिनी का गाना है धर्मात्मा में तुझमें अगर हिम्मत है तो मुझे ले जा मेरी गलियों से लोगों की यारी हो गई, मतलब ये उतनी वो सुंदर है उतनी ज़बरदस्त है कि दुनिया उसके गलियों से यारी कर रही है, वो तो छोड़ो उसके रास्ते से लोग प्यार कर रहे हैं, अगर तेरे में हिम्मत है तो मेरे को लेके जा क्योंकि सारी दुनिया मेरे पीछे है, और वो डायलॉग इसको बोलती है वो गाना पूरा
अपना फिरोज खान पे है, मतलब ही इज टॉकिंग टू फिरोज खान और वो डैनी उसके पीछे लगा है, डैनी फील्स की मेरी जायदाद है, मेरी वाइफ है इस तरह। अभी देखो ये भी, वो परवाना शमा से कितनी मोहब्बत करे, जलना तो उसे उसी आग से होता है। तो जिंदगी में बहुत सारी ऐसी चीजें जिसके पीछे हम लोग भागते हैं, लेकिन उसी से, जैसे अमिताभ का गाना है लावारिस, जैसे पैसा देखो काहे पैसे से इतना प्यार करे है, यही पैसा सो अपने से दूर करे। तो कभी कोई चीज़ ऐसी होती है उसके पीछे हम लोग इतना लग जाते हैं, तो वही आपको, जैसे आपका कोई फ्लैट है, आप इसके पीछे इतना ये हो गए तो आपके बच्चे बोले उनको ये बेच के बांट दो, आपने इतना प्यार वो फ्लैट पे किया तो आपने बोला नहीं यार मैं कुछ नहीं करना होता, तो शायद वो दूर हो सकते। तो कभी कभी जो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद होती है उसी की आग में आप जल के मर सकते हो। तो कब तक उसको कार किस लेवल तक प्यार करना, वो भी वन शुड अंडरस्टैंड। तो वो भी समझना चाहिए क्षमा है और ये सेल्फ डिस्ट्रक्टिंग है, इसमें मजा आ रहा है लेकिन इसमें जलना है, तो ये भी डिफरेंशिएशन वन शुड। और परवाना एंजॉयज फ्लाइंग अराउंड क्षमा, बट क्षमा टेक्स हिम एंड खलास, और उसको लगता है मोहब्बत की और मोहब्बत में जल जाता। और लोगों को लगता है क्षमा ने परवाने को मार दिया, लेकिन क्षमा भी रोती है, वो आता है ना उसमें मतलब मारने के बाद वो भी मजबूर है, उसको मारना पड़ता है। और जैसे ये देखो सिटी ऑफ ड्रीम्स में देखो ना, बड़ी बड़ी अलग अलग स्टोरीज है। तो ये जो टेलीकॉलर दिखा है, वो टेलीकॉलर फोन करता है तो लोग गाली देते हैं ना, माँ बहन की गाली देते फोन पे, इफ यू ट्राई टू सेल समथिंग। सो ये लड़का बोलता है कि अभी मैंने बहुत गाली खाई, बॉस हो गया, ये माँ बाप माँ और बहन भी गाली देते, विच इज नॉट, कहा नॉट टिकट, मैं खत्म कर रहा हूँ। लेकिन उसने डिसाइड किया था इतने नंबर करूंगा, तो एक नंबर बचा था, तो बोले मैं ये छोड़ के गाँव जा रहा हूँ, छोड़ो यार कुछ खेती करता हूँ, रोज गाली, माँ बाप माँ बहन की गाली कौन सुनेगा, कितना ही पगार हो। वो लोन के लिए बेचारा फोन करता था, तो लास्ट फोन करता है वो एक लड़की को लग जाता, और लड़की दैट रेड लाइट टाइप, एंड देन दे स्टार्ट टॉकिंग एंड दे फॉल इन लव एंड व्हाट हैपेंस यू सी। मतलब कभी कभी जो लास्ट होता है वो दैट कैन बी बेस्ट ऑल्सो फॉर इट, एंड वो भी एक स्टोरी उसमें दिखाई है पैरेलल शो। अभी ताकत के सामने असलों की नहीं चलती, ताकत के सामने असूलों की नहीं चलती, और ये भी फैक्ट है। आप देखो कंपनी में कभी कभी आपको ऐसा करना पड़ेगा जो आपको लगता है अनएथिकल है, लेकिन ताकत बोलेगी कर भाई, मेरे को तेरा सुनना नहीं, इट इज नॉट फॉर कंपनी, नॉट रनिंग बिकॉज ऑफ यू, आई हैव एक्सपीरियंस दिस, आई थॉट समथिंग अनप्रोफेशनल, नॉट अनप्रोफेशनल, अनएथिकल, आई थॉट दिस इज रॉन्ग टुवर्ड्स दैट पर्सन, बट समबडी अपसेट की आई एम सॉरी, कंपनी इज वर्किंग फॉर प्रॉफिट्स, नॉट फॉर आपको क्या लगता है इसको क्या लगता है। सो वी हैव टू डू इट, वी हैव टू इट। हम लोग को ऑमलेट चाहिए, अंडा फोड़ने का है, अंडा फोड़ना ही तो फोड़ना है, तुमको क्या लगता है, आई डोंट केयर। ऐसा भी हुआ है एंड आई हैव फेल वेरी बैड अबाउट दैट, समटाइम्स इट हैपन्स बिकॉज यू हैव टू अचीव सर्टन थिंग्स एंड फॉर दैट पीपल गो टू एनी लेंथ, बट देन यू आर, वॉट यू आर डूइंग इज इमोशन एंड यूर असूल, यूर वैल्यू सिस्टम यू आर टू फॉरगो, विच इज ऑल्सो वेरी पेनफुल। यू हैव अ वैल्यू, पर्टिकुलर वैल्यू सिस्टम, दिस इज हाउ आई विल परफॉर्म, दैट इज वेरी पेनफुल। ठीक है, ये सीरीज इसमें सिटी ऑफ ड्रीम्स में वो भी एक दिखाया गया, देयर इज अ वेरी लॉयल हस्बैंड, ही हैज किड एंड एवरीथिंग, एंड देन व्हाट हैपेंस एंड हाउ ही सस्पेंड्स हिज वैल्यू सिस्टम एंड सम एक्स्ट्रा मैटर, देन ऑल दैट खिचड़ी अगेन, देन ही फील्स सो बैड कि व्हाट आई हैव डन, आफ्टर दैट ही फील्स एक्सट्रीमली बैड एंड ही फील्स रिपेंटफुल कि भाई यार ये बहुत गलत काम कर दिया मैंने, एंड सी व्हाट हैपेंस टू हिम अगेन, दैट इज थोड़ा बहुत डायलॉग में आपको मालूम पड़ेगा। और जैसे ये मैंने लास्ट डालो, नाजायज मोहब्बत हमेशा उसका अंजाम तबाही होता है, नाजायज मोहब्बत, ये भी पहली बार अमिताभ बच्चन ने सलीम जावेद ने बोला था कि आप मेरा नाजायज बाप हो, जनरली नाजायज बेटा होता है, तो अमिताभ बच्चन ने त्रिशूल में बोला कि आप मेरा नाजायज बाप हो, ये ह्यूमन के लिए, यू आर राइट, इसने मोहब्बत को नाजायज बोल दिया। अभी नाजायज मोहब्बत कौन सी होगी, कैन यू गिव माई एग्जाम्पल, जैसे नाजायज मोहब्बत मैन मैन में थी, वुमन वुमन, लेकिन नाजायज नहीं, अभी जायज होगी, मोहब्बत बिटवीन टू मैन इज बिकम जायज, लेकिन अभी नाजायज मोहब्बत कौन सी है, हाँ वही है, वो किसी इन मूवी, इन दिस मूवी दिस गाय आलिया, बट शी इज ऑलरेडी मैरिड एंड देन दिस गाय कम्स इनटू हर लाइफ एंड ऑल दैट, सो दो नाजायज मोहब्बत हो जाती है, शी इज नॉट सपोज टू डू दैट, दिस जैसे प्रणव तो ऑलरेडी मालूम जो आपको बोला नहीं ओके गुस्से से ले फैसले हमेशा गलतियों में तब्दील होते हैं। ये भी ऐसा बोलते हैं कि यू नो योर एंगर, ऐसा गणवे ने डायलॉग सुना था या पढ़ा था कि गुस्सा आपकी बुद्धि को खा जाता है, something is there in Marathi, it is there, I don't remember now.
ये मैंने डायलॉग सुना, गुस्सा बुद्धि को खा जाता है। तो आपका बुद्धि खा गया तो आप डिसीजन लोगे तो गलतियां होंगी, आपका जो बुद्धि था वही बंद हो गया काम करने का। तो गुस्से से ले फैसले हमेशा गलतियों में। इनफैक्ट आई वुड से देर आर सो मेनी इमोशंस, व्हेन यू आर इन वन ऑफ दोज इमोशंस वी शुड नॉट टेक डिसीजन बिकॉज यू आर नॉट एबल टू टेक डिसीजन दैट टाइम, गोज आउट ऑफ द विंडो एंड दैट इज अगेन टेम्पररी। After some time, when you come in senses, you know what the hell I've done. Yes. In fact, if you see, I had read a report somewhere that about 93 to 95% of the killers in prison, yes, that is impulsive killing. Impulsive. It was not soche samjhe killing. Cold-blooded murder is hot-blooded murder. आप गरम हो के किसको पेट में अपने चाकू डाल दिया, आपका खून गरम है, आपका खून गरम है। Cold-blooded मतलब आप बोले ठीक है चल अगले महीने मारता हूँ इसको। Black, but why they say cold blooded? Because your blood is normal. But when you get angry, your blood is hot. Okay. So when you are angry, you are hitting and killing somebody, that is hot blooded murder. Okay. And in fact, law should do something for that also. Because that person, because of hot blood or that impulse, he killed. They say in everyday newspaper you read, after the argument, killing happens. Sindhu ka kya hua tha? Road pe jhagda hua. He killed the person. नो अभी भाई तक बरी हो गया व्हाटएवर, रोड रेज क्या है यू नो, ये फाइट एंड सोचना गलती है पर करना गुना एक बार हो गया। ये भी बोले हुआ और किसी की बर्बादी आपको अगर अच्छी लगे तो आपसे ज्यादा बर्बाद कोई और नहीं ये दुनिया में लोग यार, मेरा अच्छा हो इससे ज्यादा दूसरे के बुरे में खुश होते, तो अपना अच्छा होने से उनको ही देखता। अभी आपको मालूम पड़ा कि आपको 1 करोड़ की लॉटरी मिली और हैप्पी, पर सडनली यू नो कि मेरे फ्रेंड को 2 करोड़ की लॉटरी मिली है, इमीडिएटली यू फील बैड। सो व्हाई आर यू थिंकिंग ऑफ दिस कैन और इसका प्रॉब्लम, लोग अपना जिंदगी, वी शुड लुक एट वेयर आई वाज एंड वेयर आई एम टुडे। तो अगर दूसरे की बर्बादी से अपने को खुशी मिलती है तो अपने से ज्यादा बर्बाद कोई है, उसमें आपको तो कुछ मिलने ही वाले नहीं वाले आप जल के क्या करेंगे, लेकिन वो खुशी मिलती है, वो खुशी मिलती है। आप देखो किसी भी चाय के स्टॉल पे जाओ, पीपल टॉक अबाउट देयर प्रॉब्लम्स और वो दुखी दुखी खेलते हैं, तो आप बोलोगे मेरा ऐसा प्रॉब्लम, अरे वो कुछ नहीं मेरा सुनो मेरा ऐसा, तो क्या बात कर रहे हो, समवेयर यू आर हैप्पी, क्या आई एम बेटर प्लेस, यू गेट दैट सैटिस्फैक्शन, इससे मैं बेटर हूं, इसका तो वाट ही लगा, मेरा थोड़ा कम वाट लगा। वो तो तीसरा बोलेगा ये तो कुछ नहीं मेरा सुनो, तो बोला अरे बाप रे तो बहुत सही है। देन वी डिराइव हैप्पीनेस आउट ऑफ ईच अदर सॉरो, देखा ना चिता पे चपाती जलन जैसे हो गया, मतलब उसका दुख हो। अभी इसमें अगर एक्चुअली स्पीक अप देखो ध्यान से, इफ यू टॉक्स गुड अबाउट हिमसेल्फ, अरे मेरा ऐसा हुआ ऐसा हुआ, समवेयर वी फील दुखी होते हैं, इसका इसको तो बहुत अच्छा हो रहा है, दुखी होता है, लेकिन वो लोग वाट लगा तो ऊपर से दिखा दे रहे बहुत बेकार बात रहे, अंदर से बोलते यार ठीक है यार अपना अपना भी लगा, इसका भी लगा ठीक है। तो कितना करप्ट हो गया आजकल लाइफ, उल्टा ही हो गया, दूसरे की बर्बादी में डायलॉग ऐसा जोक नहीं सच्चाई है, लेकिन कितने लोग बर्बाद घूम रहे हैं दुनिया में तो दूसरे की बर्बादी पे खुश हो रहे। बोलो क्या डायलॉग था, तो बोल रहे कि हम लोग को हम लोग फेल हुए तो दुख नहीं होता, लेकिन अपना फ्रेंड फर्स्ट है तो और दुख होता। अभी और ये भी है, कुछ रिश्ते कर्जों कर्ज की तरह होते हैं, वो निभाने नहीं चुकाने पड़ते। तो ये जो ये भी डायलॉग है ना कि कुछ लोगों ने अपने भी इतना एहसान किया है, अपने लिए ऐसा कुछ किया है ना, तो वो रिश्ता निभाना नहीं रहता है, वो चुकाना पड़ता है, वी हैव टू मेक श्योर कि आई पे पे। जैसे एक लड़का अपनी माँ को बोला बहुत रिच हो गया, तो अपनी माँ को बोला यार तुम्हारा क्या है बताओ ना, तो बोलते माँ का कर्ज दिमाग खराब कर दिया, तुम बोलो क्या खत्म कर देते हैं, मेरे पास बहुत पैसा है सब कुछ है, तुम बोलो उतना मैं चेक फाड़ देता हूँ, या तुमको जो जमीन चाहिए जा बोल क्या है, तो माँ बोली मेरे को कुछ नहीं चाहिए, खड़े काम कर आज जो है आज रात को जो है तुम मेरे रूम में सो जाओ, सो जस्ट बी स्पेंड वन नाइट विद मी, मुझे अच्छा लगेगा क्योंकि बचपन में तो मेरे साथ रहता था, अभी तो अलग ही सोता है, तो मुझे लगता है मेरे साथ रहेगा तो मुझे सब मिल गया, मैं कर्ज तेरा माफ़ कर दूँगा, मतलब उसके बाद कभी बोलूँगी नहीं तू मेरा कर्ज तेरे पे है, बोला अच्छी बात है मेरे को क्या है, तो आके वो रूम में सो गया, उसकी माँ सो गई बेड पे ये चटाई डाल के सो गया, तो उसने जैसा माँ वो सो गया उसको जब नींद आने लगा उसकी माँ ने बोला बेटा मेरे को पानी चाहिए ग्लास भर के, बोला ठीक है जाके ग्लास भर के पानी लाया माँ को दिया, उसकी माँ ने पानी पिया आधा और आधा फेंक दिया वापस सो गया, जैसे उसको नींद आने माँ ने उसको वापस उठाया देखो पानी चाहिए, तो बोला तुमको ला के दिया तो थोड़ा आधा फेंकने का जरूरत रख लेगा ना उधर, बोले नहीं मेरे को पानी चाहिए तो लेके आ, तो वापस पाँच ग्लास नहीं किया पानी, तो पूरा ग्लास उन्हें विंडो से बाहर फेंक दिया, मुझे और एक ग्लास लेके, तो बोले ठीक है और एक लेके आया, वापस उसने थोड़ा पिया फेंक दिया रख दिया, फिर बोले ठीक है अभी कटकट मुतर सोने दे, वो सो गया, वापस उसको उठाया लात मार के उठा,
क्या हुआ, मेरे को ना एकदम से ऐसा खाने का इच्छा हो रहा है, तो तू कुछ खाने के लिए लेके आ। तो उसने कुछ खाने का भी क्या है तो कुछ था वो लेके आया, वो भी थोड़ा खाया वापस फेंक दिया। फिर उसने जो खाने का लाया था थोड़ा खा के उसका वो चुरा करके उसके बेड पर डाल दिया जहाँ वो बेटा सो रहा था। तो बेटा बोला तुम्हारा बहुत ही घाटा पड़ रहा है, तुम उसको कर्ज में चेक फाड़ने को तैयार हूँ, ये मेरे को तकलीफ क्या दे रही हूँ, ये सब बस हो गया, मेरे को इंटरेस्ट नहीं, मैं जा रहा हूँ, तुम्हारा कर्ज हुआ है बाढ़ में मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं। तो माँ बोले अभी समझ में आ गया, यही तो रात भर मेरे साथ किया, मैं तो बच्चा था ना तो सोसा कुछ भी करता था, रात को 3 बजे उठ के मैं देखता था तेरा गीला हो गया, उठ के वो तेरा पैन बदलो दूसरा डालो, मैं तो खाना दे तो फेंक देता था, खाता नहीं था, ये सब मैंने किया। और तब जाकर तो बड़ा हुआ था, मेरा कर्ज तो चुका ही नहीं सकता है, पैसा देके क्या चुकाएगा, तो ये तो कर सकता है, ये नहीं कर सकता, माँ का कर्ज कभी चुकेगा नहीं। तो ये निष्ठा ऐसा है कि वो अपने को कर्ज की तरह वो चुकाना पड़ता है, निभाना नहीं, तुम बोलो चेक फाड़ता हूँ उससे कुछ नहीं होता। तो माँ का कर्ज आदमी कभी चुका नहीं सकता, कभी चुका ही नहीं सकता, कुछ भी करेगा तो भी नहीं चुका सकता। और ये भी बहुत सही है, ये पब्लिक बोलता ना कि यू शुड हैव पेशेंस। अभी मैं एक बुक लिख रहा हूँ जिसमें मैं बहुत सारे जो इश्यूज है ना कि हम लोग का ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए वो कैसे आपकी वाट लगा देते हैं उस पर लिखने वाला, दैट इज अ अलग टाइप का बुक, इट माइट गेट बहुत कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, बिकॉज आई पर्सनली फील कि जैसे उम्मीद है होगा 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 होगा, क्या होगा जाके करना, ही वॉन्ट समबडी टू कुछ एक्शन कर ले। अभी मैं सब पिक्चर देखता हूँ, इसमें आर्टिकल 15 देखा, उसमें दलित के ऊपर अत्याचार के ऊपर दिखाया दलित आर्टिकल 15। तो एक उसमें डायलॉग मेरे को पूरी पिक्चर में एक ही डायलॉग मिला, मैं डायलॉग लिख के रखता हूँ ताकि मेरे को बाद में उसमें काम आवे। तो एक डायलॉग क्या था, तो कुछ होता है फिर वो उसको बोलते हैं कि तूने इससे क्या सीखा, वो लड़की को पूछता है, तो लड़की बोलती है मैंने यही सीखा कि हीरो आने का इंतजार नहीं करने का है, हीरो बनने का है, हीरो आने का इंतजार करूँगी तो वाट लग जाएगी, आई हैव टू स्टैंड अप फॉर माई ओन राइट्स नाउ, आई हैव टू बी हीरो ऑफ माई ओन लाइफ, आई कैनॉट वेट। इनफैक्ट अपने को आप देखो कि तो ध्यान से देखो, आई वॉन्ट टू, अगर ये मेरा वीडियो नरेंद्र मोदी अगर देख रहे हैं तो उनको ये मैं बताना चाहता हूँ कि अपने सारे जो बचपन के स्टोरीज है बच्चों के, एक्सपेशल लड़कियों को क्या बोला जाता है, सिंड्रेला राजकुमार आएगा तेरे को बचाएगा, कोई आके तेरे को बचाएगा, इसके लिए यहाँ की लड़कियाँ मोस्टली लड़कियाँ सोचती हैं कि मैं वीक हूँ, काई को वीक है, क्योंकि अपना पूरा लिटरेचर क्या है कि तू वीक है, अरे सबसे स्ट्रांग वुमन है, हम लोग ये सोच भी नहीं, अपना दांत दुखता दिमाग खराब होता है, वो लेबर पेन क्या चीज़ है, लेकिन हम लोग क्या सर लेडीज वीकर सेक्स, दैट इज नॉनसेंस। लेकिन अपने बचपन से बुक में क्या लिखा है, देर इज सम प्रॉब्लम देन समबडी कम्स एंड नाइट इन शाइनिंग आर्मर एंड कम्स एंड, क्या करने का है, वो लड़ी कर नहीं सकती। तो बच्चे जो पढ़ रही है उसको लगता है कोई तो मेरी जिंदगी में आएगा, तब तक मेरा मैं बड़ी नहीं होती, बाप संभालेगा बाद में, हस्बैंड संभालेगा बाद में, बच्चा संभालेगा, मैं तो कुछ नहीं करूँ। हाँ, दे आर कंडीशन लाइक दैट Which is totally wrong. They should be in बचपन से ऐसी स्टोरी देनी चाहिए कि रानी लक्ष्मी बाई या बड़ी बड़ी जो उसने तोड़ फोड़ किया, घुस के काम किया, ये डर डरने का क्या मतलब है। और इनफैक्ट आप देखोगे बड़े बड़े लोग जो सक्सेसफुल है उनके पीछे बोलते वुमन जनरली माँ होती है, माँ उनको बचपन में बोलते रो करना है, शिवाजी महाराज को बोलते रो करना है, तू बड़ा है, 16वें साल में 16th ईयर में वो राजा हो गया, मदर गिव द कॉन्फिडेंस टू, सो जनरली मदर कैन बी अ ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड दैट मैन, दैट मैन इज फेलिसिटेटेड बट द रीजन इज मदर, वो दिखती नहीं किसी को, जैसे गाड़ी चलती हुई दिखती है, बॉनेट दिखता नहीं अंदर क्या चल रहा है, वी सी स्टीयरिंग व्हील। सो हम लोग इंतजार नहीं करना चाहिए, उम्मीद क्या करती है, इंतजार कराती है, सच्चाई नहीं बदलती, योर रियालिटी विल नॉट चेंज। सो इफ यू वॉन्ट टू चेंज द रियालिटी, उम्मीद करना छोड़ो, होप को गटर में डालो, उठो और काम करना चालू करो, यू विल बी सक्सेस। कितना जबरदस्त डायलॉग है। अभी ये भी स्टॉक मार्केट में प्रणव भाई को समझ में अच्छा लगेगा कि कभी कभी नुकसान रोकना फायदे में होता है, फायदे का इंतजार करते बैठोगे उससे अच्छा नुकसान रोको, स्टॉप लॉस, ये स्टॉप लॉस है, दिस अप्लाइज इन स्टॉक मार्केट एज वेल, समटाइम्स यू हैव टू स्टॉप योर लॉस रादर देन थिंकिंग ऑफ कभी होएगा होगा। ये भी जबरदस्त है, प्यार का प्यार ना करने की वजह मिल सकती है डर के बाजार में, क्यों डर बहुत है ना, उसका बाप मानेगा, कोई समाज क्या बोलेगा, ये सब, लेकिन लेकिन प्यार करने की सिर्फ एक ढूंढनी होती है अपने दिल में, डर के बाजार में नहीं, दिल में प्यार करने की तुमको, अभी प्यार मतलब नॉट ओनली बॉय एंड गर्ल, आई एम नॉट टेकिंग फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू, प्यार मतलब यू वॉन्ट टू अचीव दिस, यू वॉन्ट टू अचीव परफेक्ट हेल्थ, यू वॉन्ट टू अचीव परफेक्ट करियर, यू वॉन्ट टू अचीव परफेक्ट बिजनेस, सो उसकी एक रीजन यहाँ ढूंढना चाहिए कि वाई आई वॉन्ट टू डू दिस। See, there are a lot of motivations, money motivation, success motivation, recognition motivation, but the biggest motivation is purpose motivation. Why I want to do this? Why? That purpose motivation should be there. That why should make you cry if you don't get it. So, purpose motivation is this. When you know the why, that is a driving force. That is a driving force. And people generally want to do something, then kyun karna hai malum nahi.
मतलब यही बोलते हैं हाँ पब्लिक को अच्छा लगेगा, पब्लिक ताली मारेगी बस मुझे कुछ, उससे कोई अंदर का ये नहीं। और जो भी बड़ा काम हुआ है ना उसका वाय बहुत स्ट्रांग है, गांधी जी का वाय बहुत स्ट्रांग था, आत्मबाजी सटकली, वो बोला इनको तो देश से निकाल लूंगा। और जब तक वाय स्ट्रांग नहीं है, इसको वाय स्ट्रांग होने के लिए सच्चाई देखोगे तो आपको बेइज्जती होनी जरूरी है। जब आदमी की बेइज्जती हो जाए ना खतरनाक, तो उसका वाय स्ट्रांग हो जाता है, बोला सर अभी तो मैं छोड़ूंगा नहीं, इससे मैं बाहर निकाल के दिखाऊंगा। वो वाय बहुत स्ट्रांग हो जाता है। जब वो घर पे जाता है, उसकी बच्ची आके बोलती है स्कूल में, उसको बोला कि कल फीस नहीं लाएगी तो कल से मत आ, उसका दिमाग खराब हो जाएगा, बोला ये वाय तो स्ट्रांग हो गया अभी तो मुझे, वो बोलेगा नहीं उसको क्या लगता है मैं उधर कैसे जाऊँ, आज बारिश हो रही है, आज मैं काम कैसे करूँ, मेरा दांत दुख रहा है, वो करके आएगा। वेरी स्मॉल, तो उसको जो ऑब्जेक्टिव है वाय जो बहुत बड़ा हो जाता है तो बाकी चीजें छोटी लगती है। ये भी देखो मोहब्बत उसी से करते हैं जो आपकी इज्जत कर सके। इफ यू इफ द समबडी नॉट रिस्पेक्टिंग यू, कैनॉट डू, यू कैनॉट लव दैट पर्सन इफ ही डजंट रिस्पेक्ट यू। और आपसे आप जितना उस पर मोहब्बत करते हो उससे ज्यादा वो आपसे मोहब्बत करना चाहिए। दैट इज अ फॉर्मूला फॉर हाउ यू शुड गेट इन्वॉल्व विद समबडी। तो दैट पर्सन शुड लव यू मोर देन यू लव हिम और हर, एंड वो रिस्पेक्ट शुड बी देयर, बिकॉज मोहब्बत इज स्किन डीप, it is for skin deep, and respect will always remain, because if I respect something, I respect the quality, I don't respect looks. I like looks, I respect the quality of that character of that person. Yeah, and respect is a stepping stone for mobile. And that will remain, because the person will generally, it will be durable. ठीक है? इसमें भी जबरदस्त मोहब्बत और नफरत दोनों का रंग लाल है। मोहब्बत है और नफरत है दोनों, एक्चुअली रेड कलर सिग्नीफाइज है, लेकिन फर्क क्या, रेड कलर उसको बताता है, लेकिन नफरत में दुनिया बर्बाद होती है और मोहब्बत में आदमी को खुद को बर्बाद करना पड़ता है। क्या जबरदस्त थी जैसी, दोनों का रंग लाल है और फिर भी ये पिक्चर में लास्ट क्या लिखा है, फिर भी कलंक तो मोहब्बत पे आता है, नफरत पे नहीं आता है। नफरत दुनिया को बर्बाद करती है और मोहब्बत खुद आदमी खुद को बर्बाद करता है, लेकिन कलंक मोहब्बत पे आता है। और पिक्चर खत्म, लास्ट डायलॉग कलंक, और ये पिक्चर मुझे उसके लिए अच्छी लगी, ये डायलॉग भी जबरदस्त है। नफरत से ज्यादा मोहब्बत कैसे होती है कि नहीं? तो इस तरह के है, बाकी दिस इज दीज आर द डायलॉग्स। माय हंबल रिक्वेस्ट इज आप भी ये मूवीज देखोगे ना, एस्पेशली सलीम जावेद है, दे हैव डन अबाउट 22-23 मूवीज, एंड ऑल द मूवीज देयर डायलॉग्स आर वेरी गुड। ना ऐसी मूवीज बहुत कम आती है जो अच्छे डायलॉग लेके आती है, जैसे वो रजत अरोरा इज समबडी हु राइट्स वेरी वेल, एंड दिस गाय राइट, ही राइट्स वेरी वेल। बाकी डायलॉग लोग लिखते हैं, लेकिन एक हाथ डायलॉग, दो तीन डायलॉग, अभी सुपर 30 में दो डायलॉग है कि अभी राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो हकदार होगा। और दूसरा डायलॉग है कि अमीर लोगों ने हमारे रास्ते पे खड्डे खोद दिए, अच्छा किया, हमें छलांग मारना सिखा दिया। यही दो डायलॉग अच्छे, बाकी वो डायलॉग में, बाकी पिक्चर में कोई डायलॉग नहीं है। वही ट्रेलर में डाल के मैंने को अंदर खींचा, बाद में मालूम पड़ा दो ही था वो दो डायलॉग तो। एनीवे तो ट्रेलर में देख चुका था मैं। हम क्यों देखे, हम तो सोच रहे हैं आपसे एसेंस इस तरह का। हां श्योर, कंसंट्रेट अबाउट देयर सब्जेक्ट्स, थ्रोन आउट ऑल द डायलॉग्स। सही है, सही, ठीक है, चलो ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।